दोस्तों ये जानवर 2000 साल पुराना है, 500 सालों से। ये जानवर खाई में फंसा हुआ है। इंसान इसे दानव समझकर पत्थर मारते हैं, पर इसने इंसानों का कुछ नहीं बिगाड़ा। इसको इंसान पर बहुत गुस्सा आता है, पर ये कुछ नहीं कर सकता। एक दिन ये सो रहा होता है, तभी उस पर कुछ लोग पत्थर फेंकने लगते हैं। ये वहां से जा ही रहा था कि उसको एक रास्ता सूझा। वो खाई के बीच में आता है। इंसान इसको पत्थर मारते हैं, पर ये पीछे नहीं होता, बल्कि वो इंसानों पर दहाड़ता है ताकि इंसान खाई में और ज्यादा पत्थर फेंके। रात होती ही वो जानवर उन पत्थरों को जमा करने लगता है। सुबह तक वो एक पहाड़ जैसा बना लेता है और उस पर चढ़कर वो बाहर निकल जाता है।